हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। हमारी आज की वीडियो का टॉपिक है वॉइस ऑफ एनिमल्स। आज की इस वीडियो में हम इंग्लिश में एनिमल्स की वॉइस को क्या कहते हैं यह जानेंगे। बीज हम, हिंदी में हम कहते हैं मक्खियाँ भिनभिनाती हैं। बर्ड्स चर्प, जिसका मतलब है पक्षी चहचहाते हैं। कैमल्स ग्रंट, ऊंट गुड़गुड़ाते हैं। कैट्स म्यू, मीन्स बिल्लियाँ म्याऊं म्याऊं करती हैं। कैटल लो, मीन्स जानवर रंभाते हैं। एसेस ब्रे, मीन्स गधे रेंकते हैं। और हम कह सकते हैं गधे ढींचूं ढींचूं करते हैं। कॉक्स क्रो, जिसका मतलब होता है मुर्गे कुकड़ू करते हैं। डॉग्स बार्क, मीन्स कुत्ते भौंकते हैं। बियर्स ग्राउल, मीन्स भालू घर घर आते हैं। डक्स क्वैक, मतलब बतख कै कै करती हैं। एलिफेंट्स ट्रम्पेट, मीन्स हाथी चिंघाड़ते हैं। बाज चीखते हैं, इसको इंग्लिश में हम कह सकते हैं हॉक्स स्क्रीम। हेंस कैकल, इसका मतलब होता है मुर्गियाँ कुड़कुड़ाती हैं। घोड़े हिनहिनाते हैं, इसको इंग्लिश में हम कह सकते हैं हॉर्सेस नी। गीदड़ रोते हैं को इंग्लिश में हम कह सकते हैं जैकॉल्स हाउल। बिल्ली के बच्चों को इंग्लिश में हम किटेंस कहते हैं। बिल्ली म्याऊं म्याऊं करती है, जिसे इंग्लिश में हम म्यू कहते हैं। मक्खियों को इंग्लिश में हम फ्लाइज कहते हैं। फ्लाइज बज, मतलब मक्खियाँ भिनभिनाती हैं। मेमने बाँ बाँ करते हैं, मीन्स लैम्स ब्लीड। शेर दहाड़ते हैं, लॉयंस रोर। चूहे चूं चूं करते हैं, माइस स्क्वीक। मंकीज चैटर, इट मीन्स बंदर गुर्राते हैं। बुलबुल चिड़िया को इंग्लिश में हम नाइटेंगल कहते हैं। बुलबुलें गाती हैं, इंग्लिश में हम कह सकते हैं नाइटेंगल्स सिंग। आउल्स हूट, इसका हिंदी में मतलब होता है उल्लू हू हू करते हैं। बैल डकारते हैं को इंग्लिश में हम कह सकते हैं ऑक्सेन लो। पैरट्स टॉक, इट मीन्स तोते टाएं टाएं करते हैं। जब भी हमें बोलना हो कबूतर गुटर गूं करते हैं, तो इन इंग्लिश हम कह सकते हैं पिजन्स कू। सुअर घुरघुराते हैं, पिग्स ग्रंट। डॉग के बच्चों को हम पपीज कहते हैं। जहाँ डॉग के लिए इंग्लिश में हम बार्किंग वर्ड का यूज़ करते हैं, वहीं पपीज के लिए इंग्लिश में हम येल्प वर्ड का यूज़ करते हैं। पिल्ले भौंकते हैं, पपीज येल्प। सांप फुंकारते हैं, स्नेक्स हिस। भेड़ें मिमियाती हैं को इंग्लिश में हम कह सकते हैं शीप ब्लीट। चिड़िया चहचहाती हैं, यहाँ चिड़ियों की भाषा को इंग्लिश में हम चर्प वर्ड का यूज़ करते हैं। स्पैरोज चर्प। स्वान्स क्राई, इसको हिंदी में हम कहते हैं बतखें कूजती हैं। बाघ दहाड़ते हैं, ये तो हम सभी जानते हैं, लेकिन इंग्लिश में हमें जब कहना होता है तो हम कहते हैं टाइगर्स रोर। वल्चर्स को हिंदी में हम गिद्ध कहते हैं। गिद्ध चीखते हैं, इन इंग्लिश वी कैन से वल्चर्स स्क्रीम। वुल्व्स येल, इसको हिंदी में हम कहते हैं भेड़िए चीखते हैं।